अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हकीम हसन और आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं हिचकी का बिल्कुल आसान था इलाज। आप सिर्फ दो चीज़ों से अपनी हिचकी रोक सकते हैं, वो भी सिर्फ 10 मिनट में। एक हमारे पास यहां पर है गुलकंद और साथ में हमारे पास है सत पुदीना। गुलकंद आपने लेनी है 10 ग्राम और सत पुदीना लेना है आपने 1 ग्राम। 10 ग्राम गुलकंद चम्मच में रखने के बाद 1 ग्राम सत पुदीना गुलकंद के ऊपर रखें और इसको चबा लें। इंशाल्लाह ताला 10 मिनट में आपकी हिचकी बिल्कुल गायब हो जाएगी और दोबारा आपको जल्दी हिचकी लगेगी भी नहीं। तो अब इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई दवा के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।